हाँ भाई, हाँ खाना खा लो खाना। छुट्टी मांगा था जो शनिवार को बना गाड़ी, इतवार को काम हुआ तो बस से वो बोला तो बोल ठंडा लेके थोड़ा बुखार। ठंडा भी तो बढ़ा हुआ। अभी तो छत में सोया था फिर हम उठा हम जाए मुँह सीधा सीधा कर रहा था जब थोड़ा सा लेकिन बच्चों ने चिप्स लेगा चिप्स दिलाया फिर घर घुस गए। मैंने कितना गाड़ी है ना, गाड़ी है ना। एक तो खाना खाने गया, एक तो खाना खाने गया बगल गाड़ी सेट करने। आज तो प्रोफेसर सामने घर वाला था, वो गया खाना खाने। हमने कहा ये दोनों खाना खा के तब पहले हम खत्म कर।